लालच बुरी बला है। आप लोग देख सकते हैं ये बंदी ने जो है बंदर को पहले खाना खिलाती थी और आज घूमने गई तो फिर इन लोग जो है इसको पूरा पकड़ लिया है, चारों तरफ से घेर लिया है, इसका नंगा करने की कोशिश कर रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं भाई पूरा कपड़ा उपड़ा फाड़ लेगा ऐसा वो लोग पकड़ लिया उसको। आप लोग देख सकते हैं। इस तरह का वीडियोस के बारे में आपका क्या ख्याल है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। और आप लोग देखो भाई एंड तक बहुत मज़ा आने वाला है। देख सकते हैं पूरे चारों तरफ से घेर लिया है। थोड़ा सा खाना लेके आया उन लोग के लिए, क्या ये कुछ भी नहीं है, फिर भी देखो कितना बंदर उन लोग को